Press subscribe button for latest videos and press bell icon. सारे भाइयों ने अनूप लाटर की राम राम, अस्सलाम वालेकुम, प्रणाम। भाइयों, एक बार ताऊ हरियाणा का एक ट्रेन में चढ़ गया। एक ट्रेन में जो चढ़ा तो ट्रेन में सारा डब्बा खाली पड़ा था। एक जब ट्रेन चलने लगी तो ट्रेन चलते ही उसमें 8-10 ऊँट चढ़ गए, खागड़ जवान छोरे चढ़ गए और ऊँट पने पा आ रहे थे। ऊँट पने पा आ रहे, गाड़ी चलते बोले, एक बोला और आओ चेन खींचेंगे। दूसरा बोला रे चेन ना खींचे, चेन खींचेगा बोला 500 रुपए का जुर्माना। चौथा बोला रे क्यों है ना, क्या दिक्कत है, इतने सारे हम आपस में चंदा इकट्ठा कर लेंगे। कहले चंदा कहने, अरे वो लिख रखा भाई जो सा चेन खींचेगा 500 रुपए का जुर्माना और बोला 6 महीने की कैद। अरे तो क्या हो गया, चंदा इकट्ठा करेंगे आपस में तो दे देंगे, के रोड़ा हो गया। तो भाई साहब सारा ने मिलकर चंदा इकट्ठा कर लिया और चंदा उनका हो गया इकट्ठे, आपस में करके 1200 रुपये बल्कि इकट्ठे हो गए। ये बोले अच्छा कोई नहीं, न 1200 रुपये इसके चौथे की जेब में डाल दो। तो उन्होंने एक के बाद इकट्ठे कर दिए 1200 रुपये। तो ये बोले अरे छोड़ो न, कहें का अर्जुन अर्जुन न देना, चेन खींचो रे फटाफट, इसका ताऊ का नाम ला देंगे। अगले ताऊ ने चेन खींची थी। ताऊ बोला रे ओ भाई जवानो, मन के मैंने तारा के बिगाड़ा रे, मेरा क्यों नाम लो, मैंने क्यों दुखी करो। चल कोई ना। और भाई साहब ली उन्होंने तो दौड़ते चेन खींच दी। चेन खींची इतने में होंगे तो टीटी आ गया और गेल सिपाही भी आ गया। अब सिपाही के टीटी के आंधे में छोरे इकट्ठे हो गए, सारे के सारे 7-8-10 दो इकट्ठे हो गए। बोले इन्हें ताऊ ने खींची भाई इसने जंजीर। हाँ बोला, टीटी बोला ताऊ तू बोला इस उम्र में तेरा दिमाग खराब हो रहा, उत्पने छारे तेरे कहने खींची थी चेन। यूं बोला जो मैं क्या करूं जी, मेरी तो मजबूरी फंस रही थी, मैं तो फंस गया था जी, मैं क्या करता, मजबूरी में मैंने तो चेन खींची। बोले क्या मजबूरी होगी थी तेरे। यूं बोला जी मेरी जेब में मेरे दोरा 1200 रुपये थे जी, और 1200 रुपये लेते न भाई न जवाना ने ऊत तो है, उन ऊता ने 1200 रुपये मेरी जेब तक काट लिए और ये 1200 इस छोरे की इसकी जेब में भी देख लो, तो तलाशी ले लो इसकी। पुलिस वाले थे कोई, उन्होंने पुलिस वाले ने तलाशी ले ली, उनकी तलाशी ली तो 1200 रुपये उसकी जेब में पाए। हाँ बोला सारों तो जा रहे, बोला तो तुम कमाल करो, बूढ़े ने तंग कर रहे तुम, उसके रुपए 1200 रुपये काट लिए तुमने और फिर ऊपर से चेन का। चलो पकड़ के तार ली 1200 रुपये तो उसकी जेब तक काटे और 1200 रुपये जेब तक काट के उसके बूढ़े तक पकड़ा दिए। लेता हूँ ले, उसने तो 1200 रुपये पकड़ा दिए, सारा न उतार के तले ले गए। तले ले जाके पुलिस वाले दल छितरौल करी और गेल लेकर अंदर कर दिए। और ताऊ अपना ठाड़ता है 1200 रुपये लेकर अपना राजी राजी। तो भाई साहब हरियाणा के ताऊ का राजी का राजी। किसी को उसके फटे हुए जूते, मैले कपड़े, पुरानी घड़ी, उतरा हुआ मुंह इत्यादि चीजों से उसे गरीब ना मानो। हो सकता है कि वो आदमी शादीशुदा हो। पति ने पान खरीद के पत्नी को खाने के लिए दिया। पत्नी, अरे आपने तो अपने लिए लिया ही नहीं। पति, मैं तो ऐसे ही खामोश रह सकता हूँ। जिंदगी की शुरुआत एस से होती है। एस से सूरज, एस से सुबह, एस से शाम और एस से समय, और उसके बाद एस से सगाई, एस से शादी, एस से फिर सास, फिर ससुर, फिर साला, फिर साली और फिर सत्यानाश। मतदान करने के लिए उम्र 18 साल और शादी के लिए 21 साल। ऐसा क्यों? अरे क्योंकि सरकार जानती है कि बीवी संभालना मुल्क संभालने से ज्यादा मुश्किल है।
पति, डार्लिंग, तुम खूबसूरत होती जा रही हो दिन ब दिन। पत्नी खुश होकर रसोई घर में से, अरे तुमने कैसे जाना? पति, तुम्हें देखकर रोटियां भी जलने लगी है ना। बहन की विदाई पर छोटा भाई बोला, पापा दीदी रो रही हैं, लेकिन जीजू तो नहीं रो रहे। बेटा, दीदी गेट तक रोएंगी, तेरे जीजू कब्र तक रोएंगे। एक पेड़ पर उल्लू बैठते थे। एक दिन पेड़ काट दिया गया। पेड़ बहुत खुश हुआ, सोचा मरकर ही सही, उल्लुओं से पीछा तो छूटा। मगर पेड़ की खुशी उस वक्त खाक में मिल गई जब उसकी लकड़ी से संसद भवन की कुर्सियां बना दी गई। तारीख गवाह है, आज भी उन कुर्सियों पर आज भी उल्लू ही बैठते हैं। आदमी ज्योतिषी से बोला, मेरी शादी क्यों नहीं हो रही है? ज्योतिषी बोला, अरे कैसे होगी पगले, कुंडली में सुख ही सुख जो लिखा है। देखण वाला का शुक्रिया। वीडियो ने लाइक कर दियो और चैनल ने सब्सक्राइब करना ना भूलियो।